सुबह का सूरज झील के पानी पर नरमी से चमक रहा था। एक घने दरख्त के नीचे नरम घास पर एक पुराना सा घोंसला है जहां बतख के कुछ बच्चे और एक अंडा रखा हुआ था। कुछ देर पहले तक बतख अपने बच्चों के साथ थी, मगर खुराक की तलाश में पानी की तरफ चली गई। अब घोंसले में मुकम्मल खामोशी थी और अचानक एक अंडा आहिस्ता आहिस्ता हिलने लगता है। एक नया बच्चा जिंदगी की पहली सांस लेने को तैयार जो है। आहिस्ता आहिस्ता इसके अंदर से एक नरम सी आवाज आई। एक नन्हा सा बच्चा नरम पर मासूम आंखें लिए दुनिया में आया, मगर इसकी माँ वहां नहीं थी। वो खुराक की तलाश में घोंसले से दूर चली गई थी। छोटा डकचिक तन्हा था, खामोश, डरा हुआ और माँ की तलाश में। चंद लम्हे वो माँ को पुकारता रहा, मगर जवाब खामोशी में गुम हो गया। दूर कहीं दरिया की मध्यम सी आवाज सुनाई देती है, जैसे कोई बुला रहा हो। शायद ये वही पानी है जहां इसकी माँ और बहन भाई मौजूद थे। वो आहिस्ता से अपने नन्हे पैरों पर खड़ा हुआ, डगमगाया, गिर पड़ा, फिर दोबारा उठा। दिल में एक ही एहसास, मुझे अपनी माँ तक पहुंचना है। नरम घोंसले की हद से निकलना एक नन्हे बच्चे के लिए सबसे पहला इम्तिहान था। वो नीचे झांकता, नीचे बहुत नीचे जमीन दिखाई देती है। दिल में खौफ मगर आंखों में अज़म। वो अपने नन्हे पैरों को हिलाने की कोशिश करता है और आहिस्ता से किनारे की तरफ बढ़ा और फिसलकर नीचे आ गिरा। जमीन सख्त थी, मगर इसने हार नहीं मानी। वो उठा, अपने पर झाड़े और इर्द गिर्द देखा। दरख्तों की जड़ों के दरमियान साया गहरा है, झाड़ियां हिल रही हैं, कहीं से कोई सरसराती आवाज आ रही है। अचानक पत्तों के नीचे से एक लंबा चमकता हुआ जिस्म हरकत करता है। एक सांप। इसकी तेज जबान बाहर निकली, आंखों में चमक, जैसे कोई शिकार मिल गया हो। लेकिन कुदरत ने जैसे उसकी मदद की। हवा का एक झोंका और खुश्क पत्ते उड़कर सांप के चेहरे पर लगे और वो लम्हा भर के लिए रुक गया और फिर दूसरी तरफ निकल गया। डकचिक भागा और एक दरख्त की जड़ के पीछे छुपकर सांस लिया। दिल तेजी से धड़क रहा था, पैरों पर मिट्टी, आंखों में आंसू, मगर जिंदगी अभी बाकी है। वो खुद से कहता है, मुझे रुकना नहीं, माँ मेरा इंतजार कर रही होगी। सूरज अब दरख्तों के पीछे छुपने लगा। नदी के किनारे माँ बतख अपने दूसरे बच्चों के साथ वापिस आ रही थी। दिल में सुकून, सब महफूज है। लेकिन जैसे ही वो घोंसले के करीब पहुंची, अचानक कदम रुक गए। घोंसला खाली था, टूटे हुए अंडों के छिलके बिखरे पड़े थे। माँ के पर कांपने लगे। इसने इधर उधर देखा, हल्की हल्की आवाज में बुलाया, कोई जवाब नहीं आया। हवा के साथ पत्ते हिल रहे थे, जैसे दरख्त भी उसके दुख में शरीक हों। माँ घोंसले के गिर्द चक्कर लगाती है, फिर टहनियों के बीच झांकती है, कहीं वो छोटा सा जीता जागता चेहरा नजर आ जाए, मगर उसे कुछ नजर नहीं आया। हर तरफ सिर्फ खामोशी थी। बतख कई लम्हे खाली घोंसले को देखती है। दिल यकीन नहीं कर रहा था कि इसका नन्हा बच्चा अब यहाँ नहीं है। क्या कोई जानवर उसे खा गया? ये ख्याल आते ही इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो जमीन पर बिखरे छिलकों को सूंघती रही और अचानक इसे एक हल्का सा निशान नजर आया। छोटे छोटे कदमों के निशानात जो घोंसले से नीचे जंगल की तरफ जा रहे थे। इसके दिल में एक चमक सी पैदा हुई। नहीं, मेरा बच्चा जिंदा है। यूं बतख उम्मीद के सहारे अंधेरों और खतरा से भरे जंगल में दाखिल हो जाती है। दरख्तों की शाखें झूल रही हैं और हवा में उसकी आवाज गूंज रही है, क्वैक क्वैक। डकचिक अब घने जंगल के बीचों बीच आ चुका था। पत्ते उसके पैरों के नीचे चढ़ रहे थे और हवा में अजीब सी सरसराहट गूंज रही थी। उसे नहीं पता था कि कहाँ जाना है, बस एक एहसास था कि उसकी माँ कहीं करीब ही होगी। लेकिन ये जंगल महफूज नहीं था। झाड़ियों में से फिर सांप की सरसराहट सुनाई दी। डकचिक के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगा। यकायक आसमान पर एक साया गुजरा। अकाब अपने शिकार की तलाश में चक्कर लगा रहा था। डकचिक एक पत्तों के ढेर के पीछे छुप गया, सांस तक रोक ली। फिर एक शिकारी लोमड़ी वहां से गुजरी, जिसकी आंखें तेज थीं और नाक जमीन के करीब झुकी हुई। डकचिक खौफ से कांपने लगा, लेकिन कुदरत ने जैसे उसकी मदद की। हवा का एक झोंका आया और एक बड़ी शाख गिरकर लोमड़ी के सामने आ गिरी। लोमड़ी चूक कर भाग गई और छोटे डकचिक के लबों से एक नन्हा सा सांस निकला। शुक्र है खुदा का। डकचिक जंगल से निकलकर अब एक दलदली इलाके में आ गया था। जमीन नरम और गीली थी। हर कदम के साथ वो कीचड़ में धंस रहा था। दूर कहीं पानी चमक रहा था, जैसे मंजिल करीब हो, मगर रास्ता खतरे से भरा हुआ था। पानी के अंदर कुछ हरकत सी हुई।
एक बड़ी कानी से ढकी कछुए की आंखें इसे घूर रही थीं। डकचिक ने रुककर सांस रोकी। कछुआ आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ने लगा। इसी लम्हे एक बड़ा मेंढक अचानक छलांग लगाकर इसके सामने आ गया। डकचिक चौंक कर पीछे हटा और उसका छोटा सा पांव फिसलकर दलदल में धंस गया। अभी वो निकलने की कोशिश ही कर रहा था कि झाड़ियों से एक न्योला निकला। तेज आंखें, भूखी नजर। उसने डकचिक को देखा और लपक पड़ा। डकचिक ने हिम्मत की, पूरे जोर से छलांग लगाई और पानी के किनारे पर जा गिरा। न्योला कीचड़ में फंस गया और डकचिक बच निकला, मगर उसका जिस्म कांप रहा था, सांस तेज, आंखों में आंसू। अम्मी, कहाँ हो आप? दूसरी तरफ बतख जंगल के उस हिस्से में पहुंच चुकी थी जहां जमीन दलदली थी। उसने घबराकर हर तरफ देखा। टूटे हुए पत्ते, कीचड़ में छोटे छोटे निशान, ये उसी के बच्चे के पांव के निशान थे। अचानक हवा के झोंके के साथ एक कमजोर सी आवाज आई, क्वैक क्वैक। अम्मी! माँ का दिल जैसे धड़कना भूल गया। उसने आवाज की सिमत देखा और तेजी से दौड़ती हुई पानी के किनारे पहुंची। सामने कीचड़ में लुथड़ा छोटा डकचिक लड़खड़ाता हुआ पानी के पास खड़ा था। माँ की आंखों से आंसू बहने लगे। वो पर मारकर उड़ी और अपने बच्चे को परों में समेट लिया। पानी की लहरें हल्की हवा के साथ नाचने लगीं, जैसे कुदरत भी कह रही हो, यही जिंदगी का हुस्न है, जुदाई के बाद मिलन। शाम होने को थी। जंगल के दरख्तों पर सुनहरी रोशनी फैल चुकी थी और डकचिक अब अपनी माँ के साथ पानी के किनारे पर खड़ा था। माँ ने प्यार से उसके गीले परों को साफ किया। फिर दोनों ने आसमान की तरफ देखा। बादल हट चुके थे, सूरज की किरणें पानी पर झलक रही थीं। आहिस्ता आहिस्ता वो दोनों पानी में उतर गए। पहले डकचिक डरता रहा, फिर माँ के करीब होकर उसने अपने पांव पानी में डाले। अब वो दोनों पानी में तैर रहे थे, साथ साथ, जैसे कभी जुदा ही ना हुए हों। पानी पर लहरें हल्की हल्की नाच रही थीं और फिजा में मोहब्बत की खुशबू फैल गई थी। जिंदगी जैसे फिर से मुस्कुरा उठी। आखिरकार वो लम्हा आ ही गया। मोहब्बत ने डर पर जीत हासिल कर ली। इस दिन डकचिक ने सबको एक बात सिखाई कि चाहे दुनिया कितनी भी बड़ी क्यों ना लगे, अगर दिल में हिम्मत और प्यार हो तो कोई भी फासला मुश्किल नहीं होता। माँ ने प्यार से अपने बच्चे को सीने से लगाया और आसमान पर कोसों कज़ा उबर आई, जैसे कुदरत खुद कह रही हो, हिम्मत, मोहब्बत और यकीन, यही जिंदगी की असल ताकत है।